अपनी सेहत संबंधी समस्या जो है उसके बारे में गुरुजी से डिस्कस कर सकते हैं और उसका समाधान प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपकी कॉल नहीं लग पाती है तो भी आपको परेशान निराश बिल्कुल भी नहीं होना है। आप अपनी समस्या हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। उसके लिए भी नंबर आपकी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है। इस पे आप अपने सवालों को नाम, उम्र और शहर का नाम लिख के हमें भेजें। आपके इन सवालों को लिया जाएगा इसी मंच के माध्यम से और गुरुजी द्वारा आपका मार्गदर्शन किया जाएगा। इसके अलावा स्वस्थ विचार आश्रम से जुड़ी कोई भी जानकारी आप लेना चाहते हैं, बहुत दूर से आ रहे हैं, कोई शंका है आपके मन में, कोई सवाल है, तो आप बेझिझक हमें कॉल कर सकते हैं उन 4 नंबर पर जो इस वक्त आपकी टीवी स्क्रीन पर, आपकी मोबाइल की स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। इन नंबर पर कॉल करने का समय है सुबह 10 बजे से लेकर शाम 5 बजे के बीच और स्वस्थ विचार आश्रम की बुधवार को छुट्टी रहती है। आने से पहले इस दिन का भी विशेष ख्याल रखें। अब हम गुरुजी से जानेंगे पुरानी खांसी की समस्या के बारे में। बहुत सारे लोग होते हैं जो बहुत समय से खांसी का उपचार करा रहे होते हैं, लेकिन जो उनकी खांसी है उनमें आराम नहीं आता। कहीं भी बीच में बैठे हैं, कभी भी बेवक्त वो ये खांसी शुरू हो जाती है, शर्मिंदगी भी महसूस होती है और तकलीफ तो होती ही है। तो ऐसे में गुरुजी से जानते हैं आखिरकार पुरानी खांसी का क्या कारण होता है और क्या उपचार होता है, ये गुरुजी से जानते हैं। गुरुजी, हम जानेंगे पुरानी खांसी के बारे में, इसका कारण बताते हुए उपचार बताएं। देखिए, जब हम गलत चीज़ों का सेवन कर लेते हैं जी। तो सांस की नाली में, फेफड़ों में जो ठंड लगती है उससे बलगम बन जाता है। फिर ये खांसी ऐसी होती है कि दिन में तो कम होगी, रात को सो नहीं सकते। जैसे जैसे ठंड बढ़ती जाती है, खांसी और तेज होती जाती है जी। और यहाँ तक कि डॉक्टर लाइलाज घोषित कर देते हैं। परंतु स्वास्थ्य विचार में कोई भी बीमारी लाइलाज नहीं है, सबका इलाज है। अब जिसको पुरानी खांसी है और रात को जो सो नहीं सकता, उसके लिए सबसे अच्छा नुस्खा है कि 10 ग्राम आप हल्दी सूखी लें और रेता लेके गैस के ऊपर कढ़ाई के अंदर डाल के उस रेते को गर्म करें। जी। जब रेता अच्छी तरह गर्म हो जाए, चटकने लगे, तो गैस बंद कर दें और 10 ग्राम हल्दी उस रेते के अंदर दबा के ऊपर से ढक्कन दे दें। आधे घंटे के बाद उस हल्दी को उसमें से निकाल लें और निकाल करके उसको पीस के ब्रिक पाउडर बना लें। अब 1 किलो अदरक और हर रोज 10 पत्ते बड़े वाले पान के लेके आएं और शहद पहले ही आप आधा किलो ला के रख लें। परंतु शहद असली शहद की पहचान है कि कागज़ के ऊपर शहद रखें, मोमबत्ती जलाएं, जहाँ शहद रखा वहाँ से कागज़ को गर्म करें मोमबत्ती के ऊपर, तो कागज़ में आग नहीं लगेगी, शहद पानी की भांति उबलने लगेगा। यदि उसमें आंगुली लगा के उसको चेक करेंगे तो पानी जैसा लगेगा, तार नहीं देगा, वो असली शहद है। यदि उसने थोड़ी बहुत तार दे दी तो उसके अंदर मिलावट है जी। वो काम नहीं करेगा। तो आप 3 ग्राम पान के पत्तों का रस और 3 ग्राम अदरक का रस, 6 ग्राम हो गया जी। 1 ग्राम इसमें हल्दी मिलानी हो पाउडर। अब इसमें आपने 6 ग्राम शहद मिलाना है। अब एक खुराक बनी है। एक खुराक चाटने में उसको कम से कम 20 मिनट लगेंगे। फिर उसको 2 घंटे तक कुछ नहीं देना। 2 घंटे के बाद यदि उसने कुछ खाना चाहे, कुछ पीना चाहे तो खा पी सकता है, परंतु चीनी, चाय, कॉफ़ी, मीट, अंडा, मछली,
तली हुई चीज़ें, मैदे की चीज़ें, ये सब चीज़ें बंद रहेंगी। दाल सब्जी जो भी उसने खानी उसमें छौंक नहीं लगेगा, उसमें काला नमक या सिंधा नमक, काली मिर्च, हल्दी पड़ेगी, इसके अलावा कुछ नहीं पड़ेगा। रोटी जिस भी नाज की खानी उसकी चोकर नहीं निकालनी, नाज को पहले धो के सुखा लेना। जैसे आपने चना लिया 1 किलो, 1 किलो सोयाबीन ली, आधा किलो मूंग लिए, आधा किलो मोठ लिए, आधा किलो बाजरा लिया। अब इन सब अनाजों को धो के सुखा लें। इसमें 100 ग्राम चुलाई, ये भी धो के सुखा लें। 50 ग्राम अजवाइन भून करके, 100 ग्राम तिल भून करके रख लें। और 250 ग्राम इसमें सूखे सिंघाड़े, ये मिला के रखें। और आटा शनिवार के दिन पिसाना, और आटा ऐसा पिसाना जो हाथ में लेके सरके, ज़्यादा बारीक ना हो। इस आटे की रोटी दिन में 10 बजे तक खा लेनी। रात की रोटी दिन नाश्ता होने से घंटा 1.5 घंटा पहले खा लेनी। ताज़ी रोटी बनानी, ताज़ी सब्ज़ी बनानी। सब्ज़ी जिस बर्तन में बनानी, मिट्टी का बर्तन हो तो सोने पे सुहागा, नहीं तो स्टील का बर्तन लें, या कलाईदार पीतल का लें, या तांबे का लें। अब धीमी आंच पे इसको पकाना है। और जो आपका आटा है, जितनी भूखा उतना आटा लेके सख्त गूंद करके खुले पानी के अंदर रख दें। जब आपकी दाल या सब्ज़ी जो भी आपने तैयार की है वो पक जाए, नीचे उतार लें। अब उस आटे को पानी में से निकाल के दोबारा गूंदें, वो आटा आपका मुलायम हो गया। अब इसकी रोटी ऐसे बननी जैसे बाजरे की रोटी होती है। जब रोटी आपकी अच्छी तरह सिक जाए तो इस रोटी को थाली में डाल के दाल सब्जी जो आपने बना रखी उसको डाल दें। 10 मिनट तक उसको रचने दें। इतने में 2 गिलास पानी के जो आपने गर्म करके रखे उनका टेम्परेचर भी 15 से 18 डिग्री के बीच में आ गया। उसमें लहसुन, प्याज, अदरक का रस निकाल के 1-1 चम्मच दोनों गिलासों में मिला के ढक के रख दें। गिलास शीशे के होने चाहिए, पीतल का या अमोनियम का या स्टील का गिलास नहीं लेना, इतना ध्यान रखना। जब आपकी रोटी 10 मिनट हो गए तो उसको मसलें। यदि वो सूप जैसा बन जाता है तो बहुत बढ़िया, नहीं तो गराइयाँ भी खा सकते हैं। 2-4 गराई खाना खाया, 2 घुट पानी पिया। फिर 2-4 गराई खाना खाया, 2 घुट पानी पिया। पानी पीने में, खाना खाने में आप पूरा 1 घंटा लगा दें। उसके बाद दातन कूड़ा करके 5 मिनट के लिए वज्रासन बैठें। आधे घंटे के लिए वज्रासन से उठकर थोड़ी सैर करें। आधे घंटे के लिए आप सब आसन लेट जाएं। 5 मिनट के लिए आप बाईं साइड करवट लें। 3 मिनट के लिए दाईं साइड करवट लें। उसके बाद सीधे लेट करके बाईं साइड को करवट लेके उठें। आपके शरीर में इतनी चुस्ती आएगी जैसे आप 8 घंटे की निंद्रा पूरी करके उठे। उसके बाद आपने फिर जो हल्दी, पान के पत्ते और अदरक का रस सहित दोबारा तैयार करें और उसको चाटने 20 मिनट लगाएं। हर 3 घंटे बाद एक खुराक लेते रहें। खांसी तो आपकी 15 दिन में समाप्त हो जाएगी, परंतु इस क्रिया को आपने 1 महीने तक अपनाना है, तब आपका रोग जड़ से समाप्त हो।